उस्ताद ये कौन सा पोजीशन है? ये पोजीशन 6G इसको बोलते हैं और 45 डिग्री है और MS का पाइप है, 4 mm गैप दिया हो, टाई का पिलर वायर है, 80 पावर लिया हूँ मैं और इसको बोलते हैं 6G। इसको मैं मार के तुमको दिखाता हूँ और कमेंट में बताओ सही मार रहा हूँ कि गलत मार रहा हूँ। 45 डिग्री है उस्ताद लोग। ऊपर चढ़े।